अस्सलामुअलैकुम। आज बेहतरीन कहवा लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं जो आजकल बहुत ज़्यादा गले ख़राब चल रहे हैं, उसके लिए ये बहुत ही मुफ़ीद है। आपने सबसे पहले गर्म पानी लेना है, या मैंने पहले एक पानी गर्म करके रखा हुआ है, और उसके लिए आपने 1 चम्मच शहद डालना है और थोड़ी सी 1 से 2 पिंच हल्दी डालनी है, या मैंने ऑर्गेनिक हल्दी ली है, और आप चाहें तो किचन वाली भी यूज़ कर सकते हैं। बेहतरीन कहवा है और आप इसे पिए और यूज़ करें, मेरा पर्सनल फेवरेट है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर